नमस्कार है दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबका एक और बड़ी शानदार वीडियो लेके, जिसके बारे में आज हम सेंसरों के बारे में डिस्कशन करेंगे। आज की वीडियो में सबसे दो मेन इंपॉर्टेंट सेंसर है। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ, डिज़ायर गाड़ी है, स्विफ्ट डिज़ायर गाड़ी है, जिसकी हम आज ट्विन ऑक्सीजन सेंसर या और जिसको हम O2 सेंसर भी बोल सकते हैं, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे कि वो क्यों डबल ट्विन सेंसर ही क्यों दिए होते हैं गाड़ी में। तो सबसे पहले आ जाइए, इंजन का कंपार्टमेंट है। ये इंजन कंपार्टमेंट पूरा आपको दिख रहा है, जहाँ पे मैं सबसे पहले आपको जो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है, जहाँ से हमारा धुआं बाहर जाता है गाड़ी का, जिसको हम एग्जॉस्ट सिस्टम बोलते हैं, उसके ऊपर टॉप में जस्ट एग्जॉस्ट सिस्टम निकलते ही हमारे यहाँ पे दो सेंसर है। एक जो मेरे नीचे हाथ दिखाया, एक इससे पहले मैंने आपको दिखाया, ये दो सेंसर है। एक बिल्कुल है जो एग्जॉस्ट का छोटा सा एक मफलर बॉक्स है, उसके नीचे दिया गया, और एक जस्ट इसके ऊपर आ जाइए, एक एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड के जस्ट शुरू होते ही दिया गया है। दो सेंसर है, यहाँ पे ये एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है, ये इंजन कंपार्टमेंट है इसका। तो दोस्तों मैं सबसे पहले बताता हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि पूरी गाड़ी, अभी जो जितनी भी मॉडर्न गाड़ियाँ हैं वो सारी सेंसर के ऊपर डिपेंड करती हैं। सेंसर बहुत मेन रोल प्ले करते हैं कि आपका इंजन एक अच्छी एफिशिएंसी दे, एक अच्छी पावर दे, तो सेंसर का बहुत रोल है। तो ये सबसे पहला सेंसर है, यहाँ पे दो सेंसर है। ये ऑक्सीजन सेंसर है। दोस्तों ऑक्सीजन सेंसर क्या काम करता है, ये हमारे जो हमारा धुआं होता है, जो एग्जॉस्ट होता है, जो कि स्मोक होता है, उसमें ये सेंस करता है कि उसमें जो हमारा जो कितना पोल्यूशन निकल रहा है, उसमें ऑक्सीजन का लेवल कितना है, हार्मफुल गैसेस का लेवल कितना है, ताकि वो हमारी गाड़ी को एक परफेक्ट एफिशिएंसी मटेरियल दे सके। अब यह मैं आपको सिंपल वर्ड से समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे ये देखिए, ये आप मफलर बॉक्स देख रहे हैं, जहाँ से धुआं बाहर निकलता है, इसके ऊपर एक सेंसर दिया हुआ है। ये सेंसर पहले जहाँ से नोट करता है कि जो धुआं निकल रहा है उसके अंदर कितनी ऑक्सीजन लेवल आ रहा है, और जहाँ से सीधा ये ECM को बताता है। उसके बाद एक नीचे एक और सेंसर है, दूसरा सेंसर, ये देखिए। फिर उसके बाद जब नीचे गैस और मफलर बॉक्स से गैस क्लियर होकर नीचे निकलती है, तो वहाँ पे दूसरा सेंसर लगा हुआ है, वो भी ये चेक करता है कि अब ये गैस क्लियर होने के बाद कितना यहाँ पे इसके अंदर अभी ऑक्सीजन का लेवल है, गाड़ी कितना पोल्यूशन कर रही है। नीचे वाला सेंसर मैं आपको यहाँ नीचे घुस के गाड़ी के दिखाने की कोशिश की है। ये देखिए, एक सेंसर ऊपर था, एक नीचे था, मतलब एक मफलर बॉक्स के ऊपर है और दूसरा मफलर बॉक्स के नीचे है। यानी कि मफलर बॉक्स में क्या होता है कि हमारी जो हार्मफुल गैसेस होती हैं वो थोड़ी रिड्यूस हो जाती हैं यहाँ पे, इसलिए एक सेंसर पहले दिया हो और एक बाद में दिया, ताकि दोनों साइड से नापा जाए कि ऑक्सीजन का लेवल कितना है, कि गाड़ी कितना पोल्यूशन कर रही है। और ये दोनों सेंसर फिर ECM को बताते हैं। ECM उसी बिहाफ पे एयर और फ्यूल के मिक्सचर को मैनेज करता है। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी बात यही है कि एयर और फ्यूल के मिक्सचर को मैनेज करने का काम ECM करता है, इन्हीं दो सेंसरों की हेल्प लेके। उससे क्या होता है कि दोस्तों फिर आपकी गाड़ी बिल्कुल सही एफिशिएंसी देगी, सही पावर पैदा करेगी, बिल्कुल भी पोल्यूशन भी लिमिटेड पोल्यूशन करेगी, जितना उसको पोल्यूशन करना चाहिए उतना ही करेगी, उससे ज़्यादा पोल्यूशन नहीं करेगी। ये दोनों सेंसर यही काम करते हैं कि हमारा यहाँ से गैसेस को नोटिस करते हैं कि ऑक्सीजन का लेवल गैसेस में क्या है, हार्मफुल गैसेस जो आ रही हैं उनका लेवल क्या है, यहाँ से नोटिस करके जो ECM को बताता है। फिर ECM अपने जो कि उसके एक्चुएटर होते हैं, जिनकी मदद से वो पूरी गाड़ी ऑपरेट करा रहा है, यानी कि एयर फ्यूल के मिक्सचर को बिल्कुल सही रेशियो पे बनाता है, ताकि गाड़ी में बिल्कुल एक सही एफिशिएंसी मिल सके। तो ये दोस्तों मेन रोल होता है, जो कि ट्विन ऑक्सीजन सेंसर जहाँ पे आपको मैंने आज समझाए हैं। और अगर ये दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें चैनल को। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।